हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। आप देख रहे हैं जफर टेक यूट्यूब चैनल। आज का हमारा वीडियो ब्लूटूथ नेक बैंड के ऊपर होने वाला है। जैसा कि आप देख रहे हैं, इस नेक बैंड का जो प्रॉब्लम है, इसका ये वायर ख़राब हो गया है, जिस वजह से इस पर साउंड नहीं आ रहा है। हो सकता है कि आपके पास भी ऐसा प्रॉब्लम आए, और ज़्यादातर ऐसा प्रॉब्लम आता ही है नया नेक बैंड परचेज़ करने के कुछ टाइम बाद। कभी क्या होता है, एक कान का नहीं बजता है, कभी दोनों कान का नहीं बजता है, कभी ये स्पीकर यहाँ से टूट के निकल जाता है, कभी वायर कट जाता है, कभी इस तरफ से वायर खिंचा जाता है। मतलब कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होता है जिसके वजह से एक कान का या दोनों कान का नहीं बजता है। तो आज के इस वीडियो के मदद से हम लोग सीखने वाले हैं कि अगर आपके पास ऐसा कोई नेक बैंड है तो उसे कैसे रिपेयर करें, क्या क्या प्रोसेस होता है, इसके जगह पे हम लोग क्या यूज़ करेंगे जिससे हमारा हेडफोन फिर से चलने लगे, ब्लूटूथ नेक बैंड फिर से यूज़ के काबिल हो जाए। तो इसे रिपेयर करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट में एक प्यारा सा कमेंट कर दें। तो फ्रेंड्स, हम लोग इसमें इस तरीके का ईयरफोन का यूज़ करेंगे। ये वायर वाला ईयरफोन है, तो इसके जगह पे ये मैंने ऑलरेडी पहले से एक कट करके रखा हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इस तरीके का हेडफोन यूज़ करना है। अगर आपको साउंड क्वालिटी अच्छा चाहिए तो आप थोड़ा महंगा वाला ईयरफोन यूज़ करें। अदरवाइज़ अगर नॉर्मली चलाना है, नॉर्मली यूज़ करना है, तो ये भी हेडफोन आप यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके का एक आपको हेडफोन ले लेना है। सबसे पहले हम लोग को ये वाला जो एरिया होता है इसे ओपन करना है। इस जगह के मदद से इसे आप बहुत ईजिली ओपन कर सकते हैं। कैसे ओपन करना आपको दिखाते हैं। इस तरीके का आपको ले लेना है ओपनर टाइप का, और इधर अगर गौर से देखिएगा तो आपको जगह मिलेगा इसे ऐसे खोलने का। तो अंदर झुका के इसे ऊपर के साइड में पुश करना है, इसका लॉकिंग सिस्टम ये ओपन हो जाएगा। कुछ इस तरीके से ये ओपन हो जाता है। जैसा कि देख सकते हैं, ब्लूटूथ नेक बैंड के एक साइड पे बैटरी होता है और एक साइड पे इसका मदरबोर्ड होता है। तो ये बैटरी वाला साइड है, तो हमें बैटरी में कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है। हर एक नेक बैंड में इस तरीके का एक इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपका जो ये हेडफोन है इसका वायर का सोल्डिंग होता है। तो इस तरफ से 4 वायर निकलता है, 2 बैटरी के लिए और 2 ईयरफोन के लिए। इसके बीच से इसके अंदर से होते हुए इस तरफ आता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, 2 वायर जो है वो बैटरी के लिए है और 2 वायर ईयरफोन के लिए है, और एक साइड का 2 वायर ये जो बाहर से ईयरफोन जाता है उसके लिए। तो सिंपल सा हम लोग को पहले देख लेना है कि कौन सा वायर हेडफोन के लिए है। तो ये जो रेड और येलो टाइप का दिख रहा है आपको, वो ईयरफोन के लिए। तो इसे हम लोग निकाल लेंगे। कैंची से कट भी कर सकते हैं। अगर आपके पास आयरन है तो आयरन की मदद से इसे सोल्ड आउट कर दें। तो हम लोग फ्रेंड्स आयरन की मदद से इसे रिमूव कर लेते हैं। कुछ इस तरीके से ये रिमूव हो जाता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये हमारा दोनों वायर रिमूव हो चुका है। अब फ्रेंड्स क्या करना है कि जो हमारा ख़राब ईयरफोन है उसके वायर को ऐसे खींचना है। खींचने से ये क्या होगा, निकल जाएगा। अगर इन केस नहीं निकलता आपका, तो कोई भी शार्प चीज़ से जो इसका एरिया है होल है उसको क्लीन कर लेना, ताकि जो हम लोग दूसरा ईयरफोन लगा रहे हैं उसका वायर इजीली यहाँ से पास आउट हो जाए। इस तरीके से आपको क्लीन कर लेना है। बट अगर जोर से आप प्रेस पे खींचते हैं तो भी वो रिमूव हो जाता है। अब हम लोग ये ईयरफोन लेंगे और इसे इसके थ्रू पास करेंगे। इस तरीके से आपको पास कर लेना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में। इस तरीके से ये इधर से पास हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, इस पर एक गांठ लगा देंगे ताकि फ्यूचर में कभी भी ईयरफोन बाहर ना आए। कई बार क्या होता है, खींचने पे बाहर आ जाता है।
इस तरीके से एक गांठ लगा लेना। फिर ब्लेड की मदद से दोस्तों बहुत ही हल्के हाथों से इसे हल्का हल्का छील लेना है। अगर ज़्यादा प्रेशर के साथ करिएगा तो अंदर का जो वायर होता है वो भी कट जाएगा। इस तरीके से आपको कट करके हल्के हाथ से खींच लेना है तो ये 2 वायर हेडफोन का विजिबल हो जाएगा। इस तरीके से 2 वायर आपको दिखेगा। अब अगर आप डायरेक्ट इसी ऐसे ही सोल्ड करते हैं तो ये सोल्ड नहीं होगा, पहले आपको इस पर रांगा लगाना पड़ेगा तब जाके ये सोल्ड होता है। इस तरीके से आपको वायर पे रांगा लगा लेना है। इस तरीके से आपको वायर पे रांगा लगा लेना है ताकि इजीली सोल्ड हो जाए। अब हम लोग सोल्ड कर देंगे इसे। इस तरीके से आपको सोल्ड कर लेना है। अब हमारा एक साइड का नेक बैंड रेडी हो चुका है। अब इसे हम लोग फिट कर लेंगे। अब सेम इसी तरह फ्रेंड दूसरे साइड को भी हम लोग को ओपन कर लेना है। इस तरीके से इसे ओपन कर लेना है। अब इस साइड पे जो हमारा ईयरफोन का जो लाइन आ रहा है वो ये वाला है, रेड एंड येलो। तो अब हम लोग इसे भी रिमूव कर लेंगे। और इसे भी हम लोग ऐसे करके खींचेंगे। तो हमारा ईयरफोन रिमूव हो चुका है खराब वाला। अब सेम उसी की तरह इसमें भी हम लोग को जो नया ईयरफोन है उसे पास करना है। इस पे भी एक गांठ लगा देना है कुछ इस तरीके से ताकि हमारा ईयरफोन निकले ना, और हल्के हाथ से इसे भी छील लेना है। इस तरीके से इस पे भी 2 वायर निकलेगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और इसे भी हम लोग रांगा लगा लेते हैं। इस पे भी अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं ऐसा ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लाता रहता हूँ। हमारा रांगा लग चुका है दोस्तों इस पर, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अब हम लोग इस पर सोल्डिंग करेंगे।
होल्डिंग का टाका थोड़ा मजबूती से लगाएं ताकि फ्यूचर में कभी कोई लूज कनेक्शन ना हो इस पर। इस तरीके से हमारा इस पर भी ये लग चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अब हम लोग इसे भी फिट कर लेंगे। ये हमारा नेक बैंड बन के रेडी हो गया है। देख लेते हैं हमारा नेक बैंड ऑन हो रहा है या नहीं। तो हमारा नेक बैंड भी ऑन हो रहा है, बट एक यहाँ गलत हो गया है। ये जो ऑन ऑफ करती है वो गलत साइड पे लग गया, ये इस तरफ होना चाहिए। तो इस चीज़ का भी आपको ख्याल रखना है, खोलते टाइम देख लेना है ऑन ऑफ की किस साइड है। अगर गलत हो भी जाता है तो कोई मसला नहीं है, खोल के हम लोग उसे ठीक कर सकते हैं। और ये हमारा सही हो गया, दूसरे साइड दोनों डिज़ाइन जो है वो आ गया। तो कुछ इस तरीके से आप अपना नेक बैंड को रिपेयर कर सकते हैं। फिर से ये यूज़ होने के लिए रेडी है। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं फिर दूसरे वीडियो में।